हेलो गाइस, वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग। और गाइस अभी हो रहे हैं दोपहर के गाइस अभी दोपहर के 12 बज रहे हैं। और गाइस आप देख सकते हैं, गाइस देखिए कितना जोर का झपास आया, अभी आप सुने होंगे। और बहुत बारिश हो रहा है गाइस। गाइस देख लीजिए कितना बारिश हो रहा है गाइस आपको इसमें थोड़ा सा ख़राब दिख रहा होगा, पर गाइस रियल में देखने में ये बहुत बहुत अजीब है गाइस। देख सकते हैं पूरा काला बादल छाया हुआ है। और देखिए पूरा पानी तो अंदर भी आने लगा है गाइस। बाय बाय गाइस, मैं रखती हूँ।